Hello everybody, today we will discuss about the Fraunhofer diffraction at a double slit. Here we will discuss about the diffraction that is taking place with the double slit, means having two slits, one and two, as shown in the figures. Here is the source, you can see as S, and there is two lengths L1 and L2, and A is the width of the one slit, S and the through, and B is the distance between the opaque distance, and this is again E. So it is again focused by another lens, and we obtain the diffraction pattern at C and B. The principal maxima we are obtaining at the center, and the next we are calculating the diffraction pattern. Let the light that is coming from source 2, S1, S2, both are having the same intensity and the same wavelength, and basically the same wavefront. And so we calculate the distance calculated at P. So this is the thing that we are doing. Here we are suppose that there are two pair slit A1, AB and DC, each of width A separated by an opaque object B. Let the plane wavefront of monochromatic light of wavelength lambda be incident normally upon the slit. Suppose the light is reflected by the slit, be focused by a convex lens L on the screen X and Y. This X and Y we are calculating, we are obtaining the diffraction pattern. Diffraction pattern obtained on a screen is characterized by a number of equally spaced interference maxima and minima in the region normally occurred by the central maxima at the single fringe width, and the central interference maxima of its double its pattern is 4 times more intense than the center maxima at the single slit pattern. In both the side of the maxima, we are obtaining the fringes, but of a lower intensity. Now the full explanation that I can say in Hindi. यहाँ S source है, यहाँ से light जब चलती है तो दोनों का same wavefront रहता है, और यहाँ पे हमको center maxima मिलती है XY screen पे, और ये तो perpendicular to the plane है light के, and is also through the plane of paper. तो ये सर्कुलर नज़र आती है, और हम नेक्स्ट मैक्सिमा पी को कैलकुलेट कर रहे हैं. तो लाइट यहाँ से यहाँ तक ट्रेवल करेगी, वेवलेंथ उसे वेव पार्ट डिफरेंस कहेंगे, और यहाँ से जो है थीटा एंगल उसने एक्स्ट्रा चला है. अगर थीटा एंगल एक्स्ट्रा चले, यहाँ से थीटा लिया हमने तो हमें कैलकुलेट करना है, और यहाँ से जो डिस्टेंस चला उसने कम डिस्टेंस चला है, तो पार्ट डिफरेंस जो आएगा हमारा वो आएगा क्या, हमें जब लाइट आएगी तो यहाँ से पार्ट डिफरेंस स्पेस ज़्यादा आएगा, पार्ट ज़्यादा ट्रेवल करेगी, और ये जो कैलकुलेट करेगा हमारा रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड वो होगा आपका इसके बराबर, R इज इक्वल टू a sin थीटा अपॉन अल्फ़ा, और अल्फ़ा की वैल्यू जो है a पाई a sin थीटा अपॉन लैम्डा है, where A is the amplitude of the resultant amplitude in the direction of theta due to each slits, यानी दोनों slits के बीच का जितना distance है, और हम इसे calculate करेंगे. अगर हम यहाँ पे जब slits, यानी मैं दिखाता हूँ इधर से, यानी यहाँ से slit ने जो distance travel करा और इसने travel करा, तो हम vectorly calculate करेंगे, जिसे दिखाया है इस ये represent करा है क्यू आर से, और दूसरा जो है आर एस से. तो इसका रिजल्टेंट वेक्टर आर डैश को जो वैल्यू निकाल रहे हैं वो इसके बराबर होगा, आर डैश इज इक्वल टू आर स्क्वायर प्लस 2cos φ. ये गिवन है, थीटा जो है उसके अंदर बीच एंगल है दोनों फेस जो वेक्टर लाइन जो स्लिट वन से है और स्लिट टू से उसकी निकाला, तो रिजल्टेंट हमारी ये आएगी आर डैश स्क्वायर 4 times of r square cos φ/2.
ये जो हमने यहाँ पर तो ये जो ऊपर किया है ये कॉमन लेकर के है, ये ट्रिगोनोमेट्रिक फॉर्मूला है, यानी फोर टाइम्स ऑफ द इनिशियल जो कि हमको सिंगल स्लिट में मिलती है, फोर टाइम्स ग्रेटर होती है, और इसका स्क्वायर कर देंगे तो हमको इंटेंसिटी मिल जाएगी, क्योंकि हाँ नाउ इफ़ यू पुट द वैल्यू ऑफ आर फाई इन इक्वेशन वन, इक्वेशन वन हमारा येला है तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड हमारा आ जाएगा दैट विल बी आर स्क्वायर फोर टाइम्स। अगर हम आर और फाई की वैल्यू फ्रॉम इक्वेशन वन एंड फोर इन इक्वेशन फिफ्थ वे अपोटिंग तो हमको आर डैश की वैल्यू मिल जाएगी, आर वन की वैल्यू हमने यहाँ से ऊपर से उठाएंगे दैट इज आर इज इक्वल टू ए साइन अल्फा अपन अल्फा एंड जो दूसरा वैल्यू है इसकी वैल्यू रखेंगे हम ए डैश स्क्वायर फोर टाइम्स ए स्क्वायर साइन स्क्वायर अल्फा अल्फा स्क्वायर अपन साइन कॉस स्क्वायर बीटा, बीटा की वैल्यू जो है 5/2 है इसकी वैल्यू रखेंगे दैट इज ए अपॉन पाई अपॉन लैम्डा इंटू ए प्लस बी साइन थीटा, इंटेंसिटी का फॉर्मूला जो था इसका स्क्वायर होता है तो इसकी रखी तो हमको एक्सप्रेशन इस तरीके से मिलेगा, ये दैट मीन दिस इज द रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन फॉर द इंटेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन ड्यू टू द फ्रॉनहोफर डिफ्रैक्शन एट अ डबल स्लिट। इसके डायग्राम जो आएंगे वो इस तरीके से आएंगे, ये सेंटर मैक्सिमा है और ये लाइन है, टोटल जो हमें एग्जैक्टली मिलेगी यहाँ पर मैक्सिमा मिलेगा, और इसमें हम थोड़ा ध्यान रखना है जैसे कि इसमें तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। इसमें हम देखेंगे थीटा जो आई स्क्वायर है ये दो चीज़ों पर डिपेंड कर रहा है, फर्स्ट फैक्टर दिस, अगर ये जीरो हो जाए या ये जीरो हो जाए, अगर ये एक भी जीरो हो जाएगा तो इंटेंसिटी हमारी जीरो हो जाएगी ये बताया जा रहा है, और आप देखेंगे कि ये वैल्यू जो है इट्स द प्रिंसिपल मैक्सिमम जो हमारे सेंटर पर आ रहा है, जैसे ये प्रिंसिपल मैक्सिमम। इसमें आगे हम देखेंगे, इसमें हम देखेंगे कि इफेक्ट ऑफ द स्लिट इन ए, इफेक्ट ऑफ अ स्लिट सेपरेशन ऑफ बी और इफेक्ट ऑफ द इंक्रीज इन लैम्डा, यानी अगर हम देखेंगे बीटा जो डिपेंड कर रहा है वो ए बी और लैम्डा पर डिपेंड कर रहा है, अगर हम सबसे पहले ए अगर कांस्टेंट रखें सॉरी ए को वेरी करें और बी और लैम्डा को कांस्टेंट रखेंगे तो क्या होगा उस केस में, ये जो इंटेंसिटी है एनवलप ये तो सेम रहेगा, इंटेंसिटी घट जाएगी जब बी कांस्टेंट रखेंगे और लैम्डा कांस्टेंट रखेंगे मगर सिर्फ ए चेंज करेंगे विड्थ ऑफ द स्लिट। सेकेंड केस में अगर ए कांस्टेंट रखते हैं और बी चेंज करते हैं, बी इंक्रीज करते हैं और लैम्डा जो है वो कांस्टेंट रखते हैं तो उस कंडीशन पे क्या होगा, उस केस में फ्रिंजेस पास आ जाएंगी और इंटेंसिटी जो है वो थोड़ी कम हो जाएगी। यहाँ मैं बताता कि फ्रिंजेस पास आएंगे और ये मैक्सिमा थोड़ा उतना इंक्रीज हो जाएगा, मगर तीसरे केस में जहाँ पर ए और बी कांस्टेंट रखा जाएगा और लैम्डा की वैल्यू इंक्रीज करी जाएगी तो ये फ्रिंजेस दूर चली जाएंगी और इंटेंसिटी कम और होती चली जाएगी। ये तीन इंपॉर्टेंट केस हैं। इन इंग्लिश वर्जन आई कैन से एज व्हेन वी इंक्रीज ए इन दैट केस द फ्रिंजेस द दिस एनवलप रिमेन द कांस्टेंट एंड इट्स इंटेंसिटी डिक्रीजेस व्हाइल ए बी एंड ए इज चेंजिंग एंड बी एंड लैम्डा इज कीपिंग कांस्टेंट। इन द सेकंड केस बी इज इंक्रीजिंग ए एंड लैम्डा इज remain constant, in that case the fringes become closer and closer and the intensity of the center increases, while in third case lambda is increase, that when you increase in that case the intensity decrease and the fringes move far apart. Aaj ke liye bas itna hi, those who have not subscribed my channel kindly subscribe it so that they get my videos in Hindi and English easily. जिन्होंने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें जिससे आसान भाषा में समझने वाले फिजिक्स हिंदी और इंग्लिश में उन्हें मिलते रहें। थैंक यू।